अगर क्रूज शिप बीच समंदर में बंद हो जाए और तुम बालकनी से लंबा डंडा लेकर उसे पैडल मारकर किनारे तक ले जाने की सोचो, तो सुनो, वो जहाज 2 लाख टन से ज्यादा वजनी होता है। उसे हिलाने के लिए चाहिए 6 करोड़ वॉट एनर्जी, जबकि एक प्रोफेशनल रोवर दे पाता है बस 300 वॉट। मतलब तुम्हें चाहिए होंगे 20,000 लोग नॉन स्टॉप पैडल मारते हुए, लेकिन इतने लोग जहाज पर चढ़े तो उनका वजन बढ़कर 17,000 टन और हो जाएगा। अब उसे हिलाने के लिए चाहिए 2 लाख से ज्यादा रोवर, और उससे पहले ही जहाज डूब जाएगा। सीख, क्रूज को पैडल से नहीं, इंजन से ही चलाओ भाई।